मालेगाव परिसरातील पेट्रोल पंपावर दरोडा टाकण्याच्या हेतूने केलेल्या गोळीबाराची घटना ताजी असतानाच दिनांक सव्वीस मे रोजी रात्री एक वाजेच्या सुमारास यमायमचे माजी महापौर अब्दुल मलिक युनुक इसा यांच्यावर तीन अज्ञात इसमांनी काल मध्यरात्री अंधाधुंद गोळीबार केलाय या हल्ल्यात अब्दुल मलिक हे गंभीररीत्या जखमी झाले असून त्यांच्यावर नाशिकच्या रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत या घटनेनंतर हल्लेखोर फरार झाले असून टी सीसीटीव्ही फुटेजच्या आधारे त्यांचा शोध घेत आहेत अब्दुल मलिक हे रात्री एका हॉटेलवर चहा पित असताना त्यांच्यावर हा गोळीबार करण्यात आहे या घटनेची माहिती परिसरात पसरताच एम आय कार्यकर्त्यांनी घटनास्थळी मोठी गर्दी केली होती या धक्कादायक घटनेनंतर मालेगाव शहरात तणावाचं वातावरण पसरले होते दरम्यान परिस्थिती आता नियंत्रणात असून मालेगाव शहरात मोठा पोलीस बंदोबस्त तैनात करण्यात आला आहे हा हल्ला नेमका कोणत्या कारणासाठी करण्यात आलाय हे कारण अद्याप अस्पष्ट असून पुढील तपास पोलीस करत आहे दरम्यान मालेगाव शहरात या घटनेने नागरिकांमध्ये भीतीचं वातावरण पसरलेलं असून एमआयएम कडून आरोपींना तात्काळ अटक करण्याची मागणी करण्यात आली आहे या गोळीबारीच्या घटनेबाबत एमआयएमचे माजी आमदार यांनी या अधिकची माहिती दिली आहे पाहूयात सविस्तर पिछले केस कुछ दिनों से मालेगाव के हालात लाइट अंडर को लेकर के इंतहाई खतरनाक होते जा रहे हैं माजी में भी बार बार फायरिंग होती रही लेकिन फायरिंग करने वाले जो असल आरोपी हैं डिपार्टमेंट ने उनको अरेस्ट नहीं किया पीछे इसराइल यू के ऊपर हमला हुआ था उस हमले के अंदर जो है चार लोगों को जमा किया गया इसमें दो असल आरोपी फायरिंग करने वाले थे उनकी जगह जो है बुगस लोगों को डाला गया ये डिपार्टमेंट की मिली भगत से हो रहा है अगर पुलिस डिपार्टमेंट इस तरह के छूट न देती और इस तरह की जो सूरत हाल मालेगाँव में बनती जा रही है कि हर दो चार महीने के ऊपर फायरिंग होती है और फायरिंग करने वाला गिरफ्तार नहीं होता लाइन अर्डर के जिम्मेदारान क्या सो रहे हैं कि जंगल राज है आज अगर हमारे एक से मेयर के ऊपर इस तरह का हमला होता है तो शहर के अंदर तो किसी की भी जान माल महफूज नहीं ऐसी सूरत हाल है आज इस वक्त अब्दुल मालिक मेयर के ऊपर जो हमला हुआ है ये तो बहुत करीब से फायरिंग की गई और फायरिंग करने वाले इतने बेखौफ थे कि उन्होंने किसी तरह का कोई चेहरा वगैरह छुपाया नहीं बल्कि डायरेक्ट आकर के पाँच सात फीट के फासले से उन्होंने जो है फायरिंग की और तीन फायरिंग की एक हाथ में लगी और एक पैर में लगी और एक जो है पसली की पसली से पसली में गोली लगी है हालत अच्छी नहीं है इन हालात के अंदर पुलिस डिपार्टमेंट यहाँ हॉस्पिटल में आकर के गर्दी किए हुए था पुलिस डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी ये थी कि वो बजाय हॉस्पिटल छोड़ करके आरोपियों को तलाश करना उनको गिरफ्तार करने का काम करना चाहिए था सारे जिम्मेदारान यहीं जमा थे और जो असल आरोपी हैं वो शहर के अंदर कहाँ हैं शहर से निकल गए हैं पुलिस डिपार्टमेंट उनको जाने का मौका दे रही है ऐसा दिख करके आ रहा है जो असल जिम्मेदारान है हॉस्पिटल में रह करके क्या वो डॉक्टर हैं जो यहाँ आकर के वो काम कर रहे हैं ये एक जिम्मेदार था बाकी लोगों को अपने काम से लगना था और पूरे शहर की नाकाबंदी करके ऐसे लोगों को गिरफ्तार करने की कोशिश करनी चाहिए थी मालेगांव शहर के अंदर इस तरह की जो सूरत हाल हो रही है हम डिपार्टमेंट से इंतहाई नाराज़ हैं और उनके लाइन अर्डर के ऊपर गिरफ्त कमज़ोर होने की वजह से हम उसका निषेध करते और मजम्मत करते इस तरह की सूरत हाल ऐसा हो गया जैसे मालेगांव में जंगल राज किसी की जान किसी का माल इज़्ज़त आबरू महफूज नहीं है इस तरह की सूरत हाल बनती जा रही है और जो लोग गुनहगार हैं बेखौफ है उनको किसी तरह का डर और खौफ नहीं है ये सूरत हाल है आने वाले दिनों के अंदर हम होम मिनिस्ट्री में भी बात करेंगे असम्बली होगी उसमें भी इस आवाज इस तरह की यह आवाज़ हम उठाएंगे कि मालेगांव के अंदर पुलिस डिपार्टमेंट की गिरफ्त तो बहुत कमज़ोर हो गई है और इस तरह गुनहगारों के हौसले बहुत ज़्यादा बढ़ गए जिसकी वजह से इस तरह की सूरत हाल है आगरा रोड के ऊपर अगर फायरिंग होती है तो शहर के जो अंदरूनी इलाके हैं और किनारे का जो एरिया है वो वहां के रहने वाले तो अपने आप को इंतहाई गैर महफूज समझेंगे इसलिए मालेगांव की तरफ से हम इस मामले की जो है डिपार्टमेंट की मजम्मत और निषेध करते हैं और असल आरोपी अगर गिरफ्तार नहीं होते हैं सुबह तक तो उस सिलसिले के अंदर क्या करना है हम शहर के जिम्मेदारों से मशवरा करने के बाद अगला प्रोग्राम तय करेंगे क्या ये सियासी तो रंजिश तो है ये सियासी रंजिश है या फिर अभी तो सूरत हाल क्या है यानी इंक्वायरी के बाद ही समझ में आएगी लेकिन पिछले चंद दिनों से जिस तरह की आपस में जो है टॉकिंग हो रही थी एक दूसरे से बातचीत हो रही थी एक दूसरे के खिलाफ बोला जा रहा था तो उससे ये साफ जाहिर होता है कि ये पॉलिटिकल और सियासी मसला है और इसी मामले में उसको टारगेट किया गया अभी कहाँ ले गए नासिक लेकर के गए हैं तीन गोली लगी है पसली में लगी है और एक जो है पैर में है पैर तीन जगह से हड्डी फ्रैक्चर हो गई है और गोली जो है जोड़ के पास आकर के अटकी हुई है एक गोली अंदर पसली के अंदर जा कर के अटकी हुई है और एक जो है यहाँ हाथ में लगने के बाद वो पास हो गई डॉक्टरों से तो कुछ बातचीत तो आपकी हुई डॉक्टरों से तो नहीं बात हुई लेकिन जो लोग सी स्कैन कर रहे थे उन्होंने पूरी सूरत हाल बताई है मामला गंभीर है ये अब्दुल मालिक जैसा जान जीदार जानदार आदमी था तो वो मजबूत आदमी था तो वो जो है बातचीत कर रहा है हम तो ये चाहेंगे कि अल्लाह ताला उसको जिंदगी दे हयाती दे सेहत और तंदुरुस्ती दे लेकिन ये कि अगर मालिक जैसे जानदार शख्स के पैर में गोली लगी है और तीन जगह से हड्डी फ्रैक्चर हो गई है तो और कोई होता तो पता नहीं उसकी क्या हालत होती